ठंड से गांड फाट चुका है। तो स्टूडेंट्स वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो गाइस गुड मॉर्निंग। तो गाइस आज देख पा रहा हूँ रात मतलब सीने कुछ ऐसा ही। उधर एक भाई मेरा खड़ा है और इधर ब्लैक ही खड़ा है। तो लेकिन आज भाई बहुत ठंड है, ठीक है। और इतना सुबह सुबह मतलब देख पा रहा हूँ, उधर घड़ी है, देख पा रहा हूँ सुबह का 5 बज रहा है, ठीक है। तो सुबह का 5 बज रहा है और हम भाई ठंड में, इतना ठंड में भाई इधर इतना रात मतलब सुबह होने वाला है तो थोड़ी देर बाद। तो यहाँ भाई ब्लॉग शूट कर रहा है क्योंकि भाई आज हम लोग भाई दोस्त लोग भाई अचानक से रात को प्लान हुआ है कि हम जाएंगे भाई खजूर का रस पीने के लिए, ठीक है। बहुत दिन से भाई नहीं पिया, मतलब जब भी ठंड का मौसम आता है ना, हर साल में भी एक बार भी हम पीते हैं, ठीक है। जाके बहुत दूर जाना पड़ता है। तो गाइस माउंट लगा के नहीं जाएंगे क्योंकि भाई हेलमेट से भाई बुरा लगता है, ठीक है। यार गली गली से जाएंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम दिक्कत होगा, माउंट लगा के भाई कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो भाई हाथ में फ़ोन लेके भाई शूट करेंगे, थोड़ी थोड़ी सिनेमेटिक देकर दिखाएंगे भाई, एंजॉय करेंगे, ये भाई मस्ती करेंगे, ये सब ब्लॉग में आएगा भाई। तो क्या बताओ भाई, इधर एक बंदा मतलब मैं और ये भाई बंदा पहले आ चुका, अभी भी 8 बंदा आ रहा है, ठीक है। मतलब 10 बंदा आज आ रहा है, शायद 4 या 5 बाइक जाएगा। तो देखते भाई कितना होता है। भाई ठंड बहुत है भाई गाइस ब्लॉग देखते रहो, ठीक है। मतलब दोस्त लोग आएंगे ना भाई, उसके बाद मिलते हैं भाई, कितना बाइक मिलता है, कितना बंदा होता है, उसके बाद फिर से मिलेंगे, ठीक है। एक भाई और आ चुका है, ठीक है। उधर 2 बंदा है, मैं एक और भी आ रहा है, ठीक है। और लौंडा भाई हमारे लिए भाई चाय बना के लेके आया, ठीक है। मतलब इतना ठंड है ना भाई, चाय देख पा रहे हो, घर से चाय बना के लेके आया भाई समझ रहे हो ना भाई, ये रहता है भाई दोस्ती भाई। चेस भाई चेस, हम मैं ही करता हूँ भाई। चेस 5 बजे भाई बोला था भाई, 5:30 बज चुका है, ठीक है। इतना देर कर चुका है, मतलब सब आलसी भाई, आलसी यार। मुझे बोलता है मैं आलसी हूँ भाई, ठीक है। मैं 4 बजे से उठ के भाई सब लोगों का फ़ोन कर रहा हूँ, ठीक है। गाइस देखो भाई पूरा गांव में आ चुका हुआ है यार, सुबह होने वाला है एकदम दिन का, देख पा रहे हो गाइस। सुबह सुबह एकदम भाई बढ़िया फील दे रहा है। और ऊपर से भाई गाइस मेरा हाथ भाई जम चुका है ठंड से, कान फट चुकी है गाइस, बहुत ठंड है बड़ा, कसम बोल रहा है भाई, बहुत ठंड है गाइस, बहुत ठंड है गाइस। मेरा हाथ देख सकते हो, हाथ भाई सील हो चुका है, मतलब ठंड से हाथ जम चुका है और बहुत ठंड है, बहुत ठंड है, बोल नहीं सकता गाइस। गाइस देख सकते हो गाइस, सुबह हो चुका है और ठंड से गांड फाट चुका है हाथ बहुत ठंड हो चुका है, मतलब सील हो चुका है। आखिर बोलो भूले गए गाइस, बहुत ठंड है, बहुत ठंड, मतलब हाथ जम चुका है मेरा ठंड से गाइस। देख सकते हो गाइस, गाँव में घुस चुका हो गाइस और सुबह होने वाली, मतलब बढ़िया फील हो रहा है गाइस, बढ़िया फील एकदम। बहुत ठंड है, हाथ जम गया है मेरा, बहुत ठंड है गाइस। देखा गाइस, गाँव भाई मुझे बहुत अच्छा लगता है गाँव, लेकिन आ नहीं सकता दादा, बढ़िया जगह है भाई।
ফোন করছি বড়া আর ঠান্ডা দিয়েছে আজকে বড়া ওই ফুটবলটা নিয়ে আয় बाले रास्ता देखो गाइस वेस्ट बंगाल हालत देख पा रहे हो आप लोग लन जैसा रास्ता है मतलब लन भी अच्छा है नया बाइक खरीदो मत भाई नया बाइक मत खरीदो ठीक है क्योंकि इस रास्ते पे चलाओगे तो भाई नया बाइक एक दिन में पुराना हो जाएगा बाकी आग भैंस की टांग बहुत ठंड है गाइस तो भाव पता है क्यों बड़ा ভিউ পড়বে মারা এটার জন্য ভিউ পড়বে মারা পড়তে যাবে মারা পড়তে যাবে মারা नाम पे बड़ा नाम बहुत अनेक हट ये बहुत ठंडा गाइस और मैं बोल भी नहीं पा रहा हूँ गाइस इतना ठंडा है अब देख पा रहा सुबह का कुछ ऐसा व्यू गाइस उधर देखते पा रहे हो गाइस बहुत बढ़िया लग रहा है गाइस कुछ दिखाई नहीं दे रहा ठीक से लेकिन आईफोन पे कैमरा एक दिखाई दे रहा है बाइक का चाबी नहीं पड़ रहा कसम कह रहा हूँ भाई बहुत ठंड है हाँ भाई तो गाइस रस पीने के बाद हम जा रहे हैं घर की तरफ मतलब सीधा नहीं जाएंगे तो सामने चाय की दुकान मिलेगा तो भाई चाय वगैरह पियेंगे उसके बाद भाई देखते हैं क्या होता है। तो गाइस आज बहुत ठंड है तो देख पा रहे हो गाइस इतना भाई मेहनत से भाई आज ब्लॉग बना रहा हूँ भाई बहुत भाई मज़ा भी आ रहा है।
क्या है? ये क्या है? ये क्या कर रहा है? अरे इतनी खुशी मुझे आज तक तो गाइस देख पा रहे हो सब भाई सुबह हो चुका है, मतलब कितना शानदार मौसम देख पा रहे हो गाइस। और इधर ब्लैक ही खड़ा है और इधर हम। तो गाइस ब्लॉग इधर ही खत्म कर रहा हूँ गाइस। इतना ठंड लग रहा है, मतलब कुछ नहीं कर सकता, मतलब हाथ पूरा जम गया था, ठीक है, इतना ठंड में ब्लॉग किया। मतलब आज बहुत बहुत मज़ा आया, ठीक है। अब तो मुझे पता नहीं भाई अगले साल भाई क्या आने वाला है मेरे मेरे लाइफ में, भाई क्या होना है भाई। 2024 भाई एकदम अच्छा नहीं गया, क्योंकि भाई सबसे बड़ी बात है मैं भाई ब्लॉग नहीं अच्छा ब्लॉग नहीं डाल पाया, ठीक है, मतलब टाइम ही नहीं मिला मेरे को। लेकिन आशा करते हो भाई तुम लोग भी भाई सपोर्ट करते रहो, ठीक है। और भाई प्रे करो भाई 2025 में भाई अच्छा ब्लॉग डाल पाऊँ मैं, बस इतना सपोर्ट करो, ठीक है। और इधर देख पा रहे हो भाई ग्रुप आज भाई गैंग भाई, मतलब खतरनाक वाला भाई रिएक्शन मिला है भाई, खतरनाक राइड हुआ है, गली गली से भाई गया हूँ, लेकिन भाई ब्लॉग भाई अच्छा हुआ है, मतलब मज़ा आया भाई। और भाई आज तुम्हारा भाई का बर्थडे, भाई थोड़ा सपोर्ट दिखाओ गाइस, इतना चाहूँगा। और क्या बताऊँ, मतलब इतनी ठंड में भाई ब्लॉग किया आज, ठीक है। तो भाई मिलते हैं भाई अगले ब्लॉग में भाई, तब तक के लिए भाई बढ़िया रहो भाई, अच्छा रहो भाई गाइस। तो तब तक के लिए भाई टाटा भाई।